आज मैं आप सभी के लिए पापा जी के लिए बहुत बेस्ट रिंगटोन लेकर आया हूँ। जरा ध्यान से सुनिएगा। अगर रिंगटोन पसंद आए तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए रिंगटोन को स्टार्ट करते हैं। पापा जी आपका फोन आया है, प्लीज पिकअप द कॉल। पापा जी कृपया करके फोन उठा लीजिए। पापा जी प्लीज पिकअप द कॉल। आपका फोन आया है, कृपया करके कॉल रिसीव कर लीजिए। पापा जी प्लीज पिकअप द कॉल। पापा जी जल्दी से फ़ोन रिसीव कर लीजिए। पापा जी प्लीज पिकअप द कॉल।